आप सभी का स्वागत है एक बार फिर आज के मौसम समाचार में। आइए देखते हैं देश भर के मौसम का हाल। ठंडी हवा और घने कोहरे की चपेट में आया उत्तर भारत। आईएमडी ने जारी की चेतावनी। नए साल की शुरुआत के साथ ही दिल्ली समेत उत्तर भारत के कई राज्यों में शीतलहर की वापसी हो गई है। भारतीय मौसम विभाग आईएमडी के मुताबिक दिल्ली, हरियाणा, पंजाब, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश समेत उत्तर भारत के तमाम राज्यों में ठंड का कहर जारी रहेगा। इसके अलावा अगले 5 दिनों के दौरान उत्तर पश्चिम भारत के मैदानी इलाकों में घना से बहुत घना कोहरा और शीतलहर की स्थिति जारी रहने की संभावना भी जताई गई है, जिसको लेकर मौसम विभाग ने अलर्ट जारी कर दिया है। वहीं दिल्ली में आज न्यूनतम तापमान 6 डिग्री सेल्सियस तक दर्ज किया जा सकता है। इससे पहले राजधानी के सफदरगंज इलाके में कल न्यूनतम तापमान 7 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। मौसम विभाग के मुताबिक नए साल के शुरुआती दिनों तक मौसम ऐसा ही बना रहेगा। इसके अलावा अगले 5 दिनों तक हिमाचल प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, दिल्ली, चंडीगढ़, उत्तरी राजस्थान में शीतलहर की स्थिति रहेगी। इस दौरान कोहरे के कारण इन राज्यों में दृश्यता कम रहने की संभावना है। वहीं पंजाब में न्यूनतम तापमान 5 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। वहीं बठिंडा की बात करें तो यहाँ रविवार का दिन सबसे ठंडा रहा। यहाँ रात का न्यूनतम तापमान 1.6 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। मौसम विभाग ने पंजाब में अगले 5 दिनों तक घने कोहरे और बढ़ती शीतलहर और बढ़ती ठंड को लेकर अलर्ट जारी कर दिया है। दिल्ली एनसीआर समेत जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, पंजाब, मध्य प्रदेश, बिहार समेत कई इलाकों में हाड़ कंपा देने वाली ठंड पड़ रही है। मौसम विभाग के मुताबिक फिलहाल मौसम का मिजाज ऐसे ही तल्ख बना रहेगा और लोगों को फिलहाल इससे राहत मिलने के आसार नहीं है। इतना ही नहीं, ठंड के साथ साथ धुंध और कोहरे ने भी लोगों को परेशान करके रखा है। धुंध और कोहरे के कारण लोगों को कई जगहों पर सुबह के समय विजिबिलिटी शून्य के करीब पहुंच जाती है। इससे आम जनजीवन के साथ साथ यातायात भी काफी प्रभावित हो रहा है। इस बीच मौसम विभाग ने अगले कुछ दिनों तक गिलगित बाल्टिस्तान, मुजफ्फराबाद, लद्दाख, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड के पहाड़ों पर बर्फबारी के साथ साथ बारिश भी जारी रहने की संभावना जताई है। हिमालय इलाकों में पिछले कुछ दिनों से लगातार हो रहे हिमपात के कारण तापमान का पारा शून्य से नीचे यानी माइनस में पहुंच गया है। कई जगहों पर पानी तक जम चुका है, जिससे लोगों को भारी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। वहीं पहाड़ी राज्यों में चल रही ठंडी हवा ने उत्तर भारत के मैदानी इलाकों में सर्दी और बढ़ा दी है। कई जगहों पर पिछले कुछ दिनों से शीतलहर जैसे हालात हैं। ठंड का आलम यह है कि लोग दिन भर घर में कैद रहने को मजबूर हैं। जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड समेत कई राज्यों में तापमान का पारा तेजी से लुढ़कता जा रहा है। निजी मौसम पूर्वानुमान एजेंसी स्काईमेट वेदर के मुताबिक पंजाब, हरियाणा, उत्तरी राजस्थान, बिहार, उत्तर प्रदेश, दिल्ली के कुछ हिस्सों में घना से बहुत घना कोहरा छा सकता है। पंजाब, हरियाणा, उत्तरी राजस्थान के कुछ हिस्सों में शीतलहर की स्थिति रहने की संभावना है। पंजाब के कुछ हिस्सों में, उत्तरी राजस्थान के साथ हरियाणा के कुछ हिस्सों में कोल्ड डे की स्थिति देखने को मिल सकती है। लगभग पूरे देश में मौसम शुष्क बना रहेगा। बारिश केवल तटीय आंध्र प्रदेश के साथ साथ तटीय तमिलनाडु के कुछ हिस्सों में ही देखी जाएगी।